Hello friends, myself Urvish Shah, Chartered Accountant. Today we will have complete revision of Indian Partnership Act 1932. It would be useful to the students of CA CPT and CA Foundation. First question is related with definition of partnership, firm, firm name and essentials of partnership. We know that partnership is the relationship among persons who have agreed to share profits of the business carried on by all or any of them acting for all. We also know that individually they are known as partners and collectively a firm. And the name with which they are running the business is known as firm name. So far as essentials are concerned, the first essential, minimum 2 persons are required to create a partnership as per Partnership Act. But so far as maximum limit is concerned, it is not stated in the Partnership Act, rather it is stated in Companies Act. And as per Companies Act 2013, it is 100, and as per Companies Rules 2014, it is 50. Partnership is a contractual relationship, and that's why it requires agreement. This agreement may be oral or written. The third one is a business partnership cannot be with charitable object, it must be with the object of business, and business include trade, profession, occupation. Fourth question, sharing of profits either in an agreed or equal ratio. The fifth one is the most important essential. Among the partners, there must be relationship of principal and agent, where each partner is treated as principal as well as an agent. The second question is related with how we can say there is a partnership. What is the true test of partnership? There are 3 points. First one, partnership is created by an agreement. To create an HUF, status is required. For company registration is required, and for co-ownership, either agreement or otherwise. And the example of otherwise can be inheritance. Second, sharing of profit. Sharing of profit is the strongest evidence, prima facie evidence, but not a conclusive. कई बार ऐसा होता है कि sharing of profit है फिर भी partnership नहीं है. The real test of partnership or the cardinal principle of partnership, that is mutual agency. Agar partners ke beech mein principal agent ka relation hai, tab jaake hum bol sakte hain partnership hai, otherwise there is no partnership. Now the next question is related between a difference between the partnership and joint stock company. First one point is related with legal status. In case of a partnership firm, it is not having separate legal existence from partners, but a company, in case of a company, shareholders are in companies having a separate legal existence from shareholders. Agency. Among partners, principal agent relationship exists, but among shareholders, principal agent relationship do not exist. Distribution of profit is compulsory in case of partnership firm, whereas company may or may not declare its dividend. Extent of liability. In case of a partnership firm, partners' liability are unlimited, whereas in case of a company limited by share, their liability is limited to the extent of amount unpaid on the share, and in case of limited by guarantee, to the extent of amount which they are guaranteed to contribute. प्रॉपर्टी पार्टनरशिप फर्म की प्रॉपर्टी फर्म के नाम पे नहीं पार्टनर्स के नाम पे होती है और उसका पेमेंट फर्म में से होता है इसलिए वो फर्म की बैलेंस शीट में रिफ्लेक्ट होती है अगेंस्ट विच प्रॉपर्टी ऑफ अ कंपनी इज ऑफ कंपनी इटसेल्फ एंड नॉट ऑफ द शेयर होल्डर्स बिकॉज कंपनी इज हैविंग अ सेपरेट लीगल एग्जिस्टेंस ट्रांसफर ऑफ शेयर इज नॉट पॉसिबल इन अ पार्टनरशिप फर्म विदाउट टेकिंग कंसेंट ऑफ अदर पार्टनर्स बट ट्रांसफर ऑफ शेयर इज वेरी इजिली पॉसिबल इन केस ऑफ अ कंपनी थ्रू स्टॉक एक्सचेंज मैनेजमेंट In case of partnership, all partners are entitled to participate in the management, whereas in case of company, shareholders can't participate, only the board of directors are managing the affairs of the company. Registration is optional for a partnership firm, but for a company, registration is compulsory. Winding up, partnership firm can be dissolved at any point of time, whereas in case of a company, when the name is being removed out of the registrar of companies, then only the partnership company can be liquidated. Number of membership. In case of a partnership firm, we know that it is minimum 2, maximum 100 or 50. Whereas in case of a company, it can be 2 for a private limited minimum number and maximum is 200. For a public company, it is 7 and for maximum, there is no limit. Duration of existence. A company is having a perpetual succession, whereas a partnership firm is not having, and that's on happening of death or insolvency of any of the partner, the firm may be dissolved. The second difference is related with the difference between partnership and club. In case of a partnership, the intention is to generate profit and distribute, whereas club may be with the object of recreation of members. Relationship of principal and agent exists among the partners, whereas such relationship do not exist among the members of the club. Interest in property is there for the partners in a partnership firm, but no such interest is there by the members in a club. And dissolution partnership firm can be dissolved by the death or insolvency of any of the partner, but it is not happening in case of a club. The third next difference is related with the partnership and the HUF.
Partnership firm is created with agreement. For creation of HUF, a status is required. Death of one or more partner may dissolve the firm, whereas in case of a death of a co-partner, will not dissolve the HUF. Management. In case of a partnership management, all partners can participate, whereas in case of HUF, only the karta, the eldest male or female member, can only run the entire business. At the same time, the next difference is related with authority to bind. Among the partners, they share principal-agent relations, and that's why the work of one, all partners are bound, and vice versa. There is no such relationship exist among the members of the HUF. Liability. In case of a partnership firm, partners' liability is unlimited, whereas in case of HUF, only the liability of karta is unlimited. Calling for accounts on closure. In case of a partnership firm, partner may call for accounts at the time of dissolution, whereas on separation of HUF, no such accounts can be demanded. Governing law. Partnership is being handled by Partnership Act 1932. For HUF, it is Hindu law which is handling. Minor's capacity. In case of a partnership firm, minor can be admitted to the partnership firm with the consent of all other partners and only for the benefits, whereas in case of HUF, minor is becoming member by birth. Continuity. Partnership firm will not be dissolved on death or insolvency of a, will be dissolved on death or insolvency of any of the partner, whereas in case of HUF, on death of any member, the HUF will not be separated. Number of members in a partnership firm is minimum 2, maximum 150 HUF. There is no limit. In case of business, share in the business partnership firm, they have a fixed ratio, whereas in case of HUF, this ratio is fluctuating one. If the number of additional birth in a family, your ratio will come down, and if there is a death of any of the member, the ratio will go up. Then after, there is a difference between a partnership and co-ownership. Partnership, where it is always having agenda to run a business and to generate profit out of it. Co-ownership, where out of any property, they are generating more or less a rental income. In case of partnership, principal and agent relationship exists. No such relations in case of co-ownership. Nature of interest. In case of a partnership firm, they have interest in a business, whereas in case of co-ownership, they don't have any business. Rather, they are just generating the rental income. In case of partnership, transfer of interest is not possible without the consent of other partners, whereas such transfer is possible in case of co-ownership. And after, there is a difference between partnership and association. In case of a partnership, they have the agenda to run a business and share the profit. Association is being created for some mutual benefits for the purpose of preserving their interest. Partnership example, we may have many, but for association, I can give you example of textile association or chemical association, where the members are participating and collectively they are presenting their case against the government. Then after, there is a question related with the different kind of partnership. Kinds of partnership is being bifurcated in four parts. First one, it may be partnership at will, where no time span is decided well in advance and they keep on continuing with the partnership firm. But at any point of time, any partner may dissolve the firm just by giving notice to all other partners of partnership firm. Partnership may be for a fixed term. As soon as the fixed term is over, it will come to an end. But they have option to continue, and if they decide to continue, then it will be treated as partnership at will. Third one, particular partnership, it is for a particular venture, and as soon as venture is over, it will come to an end. At the same time, general partnership is opposite to particular partnership. Particular partnership is for a specific venture, whereas general partnership is not for a specific venture. It is continuing on all 365 days in a year. The next question is related with the partnership deed and its likely content. Partnership deed is a basic document containing terms of agreement among partners. हमें ये याद रखना है कि partnership deed में सिर्फ partners के बीच के terms हो सकते हैं, partner और third party के बीच के terms नहीं हो सकते. Partnership deed रखना compulsory नहीं है, optional है, advisable है. But at the same time, this partnership deed should be on a stamp paper, and this stamp amount will be as per Stamp Act 1899. What can be the content of partnership deed? An illustrative list is given here. Name of the partnership firm, names of the partner, nature and place of business, date of commencement of partnership, etc. The next one is related with the types of partner. An active, actual or ostensible partner who is actively participating in a day-to-day routine or is dena padta hai. Sleeping or dormant partner who is not actively participating in a day-to-day routine or uske retirement pe public notice dene ki zarurat nahi hai. Nominal partner is not contributing capital, rather is contributing his name, and he may or may not share the profits of the firm, but he will have to bear the losses. Partner in profit only. Apparently, the name indicates that he is just sharing profit, not bearing losses. But in a real life, he is also bearing loss, but his loss bearing capacity is limited only to the extent of amount invested. Incoming partner. If a new partner is admitted to the partnership firm, he is treated as an incoming partner. Outgoing partner. If a person is going out of the partnership firm, he will be treated by retirement or otherwise, it will be treated as an outgoing partner.
The next one is related with the holding out partner. If a person holds out to the public, discloses to the public that I am being a partner of a particular partnership firm, even if he is not, or else he is allowing someone else to disclose this fact in either circumstances against the third party who is acting with the partner on the faith that he is being a partner of the firm, this transaction would be binding on the firm and where that particular partner would be held responsible. And such partner is known as partner by holding out. He is being responsible and authorized only in respect of that particular transaction and not otherwise. The next part is related with the general relation of partners to one another. This can be defined at two different places. Relation to one another can be defined among the partners through partnership deed, or it can be through partnership act also. First one is general duties of partner. There are three general duties. Every partner should work for the common advantage of the partnership firm. They should be just and faithful with each other, and they should provide a correct accounts to the partner, and in case of a death of a partner, to the legal representative. B point is related with the indemnification of a loss. If any partner is doing fraud with the third party, towards the third party, the whole firm is liable, but afterwards the partner committed fraud need to indemnify the firm. Wo paise use wapis dene padenge. Other rights and duties can be mutually decided by the partners through their partnership deed. Aur ye agar mutual rights or duties decide karte waqt koi bhi point aisa hai jo in agreement in restraint of trade hai, though it is being prohibited under contract act, still it is being permitted under partnership act. जैसे कि partners internally ऐसा decide कर सकते हैं, हम में से कोई भी partner इस locality में जब भी हम partnership में है इसी type का business नहीं run करेंगे. Though it is apparently in the nature of agreement and restraint of trade, still it is allowed it under partnership act. Then after we talk about the right, every partner is having right to take part in a day-to-day routine of the business where it differs from a company. In case of company, shareholders can't participate, as well as a silent, sleeping or dormant partner do not participate in a day-to-day functioning in case of a partnership firm. Right to be consulted, every partner ka right hai, choti se choti baaton ke liye usse pucha jana chahiye. That's a different story. If it's a small matter, majority will take decision. If it is an important issue, then consent of all is needed. But to be consulted is being a right of every partner. Every partner is having right to have access to the books of accounts of the partnership firm. Right to receive remuneration. Partnership Act ke andar remuneration ke bare mein pata nahi likha nahi hai, but still remuneration can be paid to a partner in a partnership firm if it is being agreed among all the partners or if it is a custom. Right to share profit. Every partner is having right to share profits either in an agreed ratio or in an equal ratio. Interest on capital can be paid to a partner either in three situations: when it is written within agreement, or when it is a statute, or when it is being a custom. Third one, उसके बाद का point जो है interest on advances. Any partner can get the payment of interest on advances at 6% because it is written within the act. Beyond capital, अगर उसने कुछ भी contribute किया है तो उसे advance माना जाएगा और उस advance के लिए उसे 6% interest मिलना चाहिए. Interest on capital is an appropriation of profit, whereas interest on advances is a charge against profit. Right to be indemnified. I can say in case of a partnership firm in an emergency situation, कोई भी बंदा अगर कोई ट्रांजैक्शन करता है पार्टनरशिप फर्म को बड़े लॉसेस में से रोकने के लिए, तो उस केसेस के अंदर वो जो एक्स्ट्रा एक्सपेंस कर रहा है वो एक्सपेंस को वो पार्टनरशिप फर्म में से रीइंबर्स कर सकता है, रिकवर कर सकता है. इसके लिए वर्ड यूज हुआ है अ मैन ऑफ ऑर्डिनरी प्रूडेंस. एक सामान्य समझ वाला इंसान सिमिलर सिचुएशन में उसके खुद के केस में जो एक्सपेंस करता है, तो वो एक्सपेंस अगर वो पार्टनरशिप फर्म के लिए करता है तो ये अमाउंट वो रिकवर कर सकता है पार्टनरशिप फर्म में से. उसके बाद का क्वेश्चन है पार्टनरशिप फर्म्स प्रॉपर्टी. आई कैन से पार्टनरशिप फर्म की प्रॉपर्टी में तीन चीजें आ सकती है. नंबर वन, पार्टनरशिप फर्म्स प्रॉपर्टी कॉन्ट्रीब्यूटेड बाय पार्टनर एज अ कैपिटल. सेकंड, प्रॉपर्टी इज परचेज्ड आउट ऑफ द प्रॉफिट्स ऑफ द पार्टनरशिप फर्म. और तीसरा है गुडविल. पार्टनरशिप फर्म की प्रॉपर्टी और पार्टनर की प्रॉपर्टी अलग अलग है. पार्टनर की इंडिविजुअल प्रॉपर्टी भले वो पार्टनरशिप फर्म के अंदर यूज होता है तो भी वो फर्म की प्रॉपर्टी नहीं मानी जाएगी. At the same time, at any point of time, any partner can convert his own property to the partnership firm. For that purpose, they will just pass an accounting treatment. Suppose उसने car contribute की है, तो business के अंदर treatment pass होगा car account debit to capital account credit. 13 number का question बोला है कि अगर partnership firm में कोई भी partner personal profit करता है, तो उस case के अंदर उसे वो disclose करना पड़ेगा, share करना पड़ेगा. ये personal profit partnership firm के transaction में से हो सकता है, property में से हो सकता है, विद यूज ऑफ फर्म नेम हो सकता है. उसी तरह से अगर कोई भी पार्टनर कॉम्पिटिशन करके फर्म के साथ प्रॉफिट करता है, तो उस केस के अंदर भी वो प्रॉफिट उसको डिस्क्लोज करना पड़ेगा, शेयर करना पड़ेगा. 14 पॉइंट इज रिलेटेड विद अगर पार्टनरशिप फर्म में चेंजेस आते हैं तो क्या. अगर पार्टनरशिप फर्म में पहले जानना पड़ेगा चेंजेस कैसे आएंगे. फर्स्ट वन, नए पार्टनर का एडमिशन होना. सेकंड, रिटायरमेंट होना. ये एडमिशन और रिटायरमेंट और कुछ नहीं है बट रिकॉन्स्टिट्यूशन है. एंड थर्ड एंड फोर्थ, फिक्स टर्म खत्म हो जाए या पर्टिकुलर एडवेंचर खत्म हो जाए. ये सभी केसेस में पार्टनरशिप फर्म में रिकॉन्स्टिट्यूशन हो, एडवेंचर खत्म हो जाए या फिक्स टर्म खत्म हो जाए, देन म्यूचुअल राइट्स एंड ड्यूटीज विल रिमेन सेम. एग्जांपल के तौर पे पार्टनरशिप फर्म फिक्स टर्म के लिए थे, वो 60-40 के पार्टनर
अगर फिक्स टर्म खत्म होती है फिर भी वो लोग कंटिन्यू रहते हैं तो उनके म्यूचुअल राइट्स और ड्यूटीज वही के वही रहेंगे 60-40. नाउ 15 क्वेश्चन इज रिलेटेड विद द रिलेशन ऑफ पार्टनर्स विद द थर्ड पार्टी. रिलेशन ऑफ पार्टनर्स विद थर्ड पार्टी कैन नॉट बी देयर विद इन पार्टनरशिप डीड. इट कैन बी देयर ओनली विद इन पार्टनरशिप एक्ट. फर्स्ट वन, देयर आर फोर पॉइंट्स. फर्स्ट वन इज टॉकिंग अबाउट द रिलेशनशिप इज ऑफ प्रिंसिपल इन एजेंट. अगर कोई भी पार्टनर कोई भी ट्रांजेक्शन करता है ऑन बिहाफ ऑफ पार्टनरशिप फर्म अगेंस्ट थर्ड पार्टी दी होल फर्म इज लायबल. सेकंड पॉइंट इज रिलेटेड विद द इम्प्लाइड अथॉरिटी. इसको तीन पार्ट में बायफर्केट किया गया. इम्प्लाइड अथॉरिटी से क्या कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते और इम्प्लाइड अथॉरिटी एक्सरसाइज करने की तीन कंडीशन क्या. सबसे पहले क्या हम नहीं कर सकते, एक दूसरे पे केस नहीं कर सकते, बाहर वाले पे केस नहीं कर सकते पार्टनरशिप फॉर्म के अंदर. इम्प्लाइड अथॉरिटी से क्या नहीं कर सकते, तो सबसे पहले पार्टनरशिप फॉर्म के बिहाफ पे थर्ड पार्टी पे केस नहीं कर सकते. केस किया तो वापस नहीं खींच सकते. परचेज और ट्रांसफर इमोवेबल प्रॉपर्टी नहीं कर सकते. किसी एक के अकाउंट में बुक्स बैंक अकाउंट ओपन नहीं कर सकते. और इस फॉर्म की कैपिटल का यूज करके किसी और जगह पर हम पार्टनर नहीं बन सकते. ये इम्प्लाइड अथॉरिटी को एक्सरसाइज करने की तीन कंडीशन है. ट्रांजेक्शन यूजुअल होना चाहिए, फॉर्म के नाम पे होना चाहिए और फॉर्म जिसमें डील कर रहा है वो होना चाहिए. एट दी सेम टाइम पार्टनरशिप फॉर्म के अंदर हम इम्प्लाइड अथॉरिटी से क्या कर सकते हैं. वी कैन परचेज गुड, सेल गुड, कलेक्ट पेमेंट, मेक पेमेंट, बोरो मनी, अपॉइंट एम्प्लॉय, अपॉइंट लॉयर. दिस आर द यूजुअल ट्रांजेक्शन. इट कैन बी डन ऑन बिहाफ ऑफ पार्टनरशिप फॉर्म विद द हेल्प ऑफ इम्प्लाइड अथॉरिटी. थर्ड पॉइंट, क्या पार्टनरशिप फॉर्म में पार्टनर्स की इम्प्लाइड अथॉरिटी को एक्सटेंड या रिस्ट्रिक्ट किया जा सकता है. यस, इट कैन बी एक्सटेंडेड, इट कैन बी रिस्ट्रिक्टेड विद द कंसेंट ऑफ ऑल अदर पार्टनर्स. लेकिन जब तक इस रिस्ट्रिक्शन के बारे में थर्ड पार्टी को पता नहीं है तब तक थर्ड पार्टी को उसकी इम्पैक्ट नहीं होगी. एंड फोर्थ पॉइंट, इमरजेंसी सिचुएशन में अगर कोई भी पार्टनर पार्टनरशिप फॉर्म को बड़े लॉसेस में से बचाने के लिए कोई भी एक्सपेंस करता है, यू कैन रिकवर सच अमाउंट फ्रॉम द पार्टनरशिप फॉर्म. 16 नंबर का पॉइंट है, दैट इज नोटिस टू द एक्टिंग पार्टनर. अगर किसी एक पार्टनर को नोटिस दिया, एक पार्टनर को नोटिस वुड बी ट्रीटेड एज अ नोटिस टू द फर्म बिकॉज द नोटिस गिवन टू द एजेंट इज नोटिस टू द प्रिंसिपल एंड ऑल पार्टनर्स शेयर प्रिंसिपल एजेंट रिलेशनशिप. बट इन वन केस इट वोंट बी ट्रीटेड एज नोटिस टू द फर्म, दैट इज अ केस ऑफ अ फ्रॉड. बट एट द सेम टाइम यू नीड टू रिमेंबर, जिसे हम नोटिस दे रहे हैं ही शुड बी एन एक्टिव पार्टनर, एक्टिंग पार्टनर एंड नॉट अ स्लीपिंग पार्टनर. तब जाके नोटिस टू द पार्टनर वुड बी ट्रीटेड एज नोटिस टू द फर्म. उसके बाद का क्वेश्चन था लायबिलिटी टू दी थर्ड पार्टीज. लायबिलिटीज को तीन पार्ट में बायफर्केट किया गया है पार्टनर्स की लायबिलिटी को. नंबर वन, पार्टनरशिप फॉर्म के अंदर पार्टनर्स के कोई भी ट्रांजैक्शन के लिए जो ऑर्डिनरी कोर्स में हुआ है वो एक्ट भी हो सकता है, ओमिशन भी हो सकता है, पॉजिटिव काम भी हो सकता है, नेगेटिव काम भी हो सकता है, लेकिन थर्ड पार्टी के सामने पूरी फॉर्म रिस्पॉन्सिबल होगा. सेकंड, अगर कोई भी पार्टनर अनइंटेंशनल नेग्लिजेंट रॉन्गफुल एक्ट करता है थर्ड पार्टी के साथ तो उस केस के अंदर थर्ड पार्टी के सामने फॉर्म रिस्पॉन्सिबल होगी. लेकिन इस केस में जिस पार्टनर से गलती हुई है उसे फॉर्म को इंडेमनीफाई करने की जरूरत नहीं है. एंड थर्ड वन, इन केस ऑफ अ पार्टनरशिप फॉर्म अगर कोई भी पार्टनर फ्रॉड करता है किसी थर्ड पार्टी के पैसे या प्रॉपर्टी को मिसअप्लाई करता है तो थर्ड पार्टी के सामने तो फॉर्म लायबल है लेकिन बाद में जिस पार्टनर ने फ्रॉड कमिट किया है उसे फॉर्म को इंडेमनीफाई करना पड़ेगा. एट द सेम टाइम 18 नंबर का क्वेश्चन है कि क्या पार्टनरशिप फॉर्म में हम अपना इंटरेस्ट किसी और को ट्रांसफर कर सकते हैं. यस, हम कर सकते हैं बाय वे ऑफ सेल और चार्ज विद द कंसेंट ऑफ अदर पार्टनर्स ओनली. और जिसे हम ट्रांसफर करेंगे ही वुड बी ट्रीटेड एज अ ट्रांसफरी. ट्रांसफरी डजंट कैरी द सेम राइट्स एंड प्रिविलेजेस व्हाट इज अवेलेबल विद अ ट्रांसफरर. ड्यूरिंग द कंटिन्यूएंस ऑफ पार्टनरशिप वो डे टू डे रूटीन में पार्टिसिपेट नहीं कर सकता, बुक्स ऑफ अकाउंट इंस्पेक्ट नहीं कर सकता. उसे प्रॉफिट मिलेगा लेकिन उसे अकाउंट्स वही एक्सेप्ट करने पड़ेंगे जो बाकी पार्टनर्स ने बनाए हुए हैं. वो सिर्फ अकाउंट्स एक ही सिचुएशन में मांग सकता है, जब पार्टनरशिप फर्म का डिसोल्यूशन होता है या अगर वो पार्टनरशिप फर्म में से रिटायर होता है तब जाके वो पार्टनरशिप फर्म के अकाउंट्स मांग सकता है, नॉट अदरवाइज. उसके बाद का क्वेश्चन है रिलेटेड विद द माइनर. व्हाट इज द स्टेटस ऑफ माइनर इन अ पार्टनरशिप फर्म. फर्स्ट पैराग्राफ इज टॉकिंग अबाउट कॉन्ट्रैक्ट एक्ट इज डिनाइंग माइनर्स एग्रीमेंट इज वॉइड एब इनिशियो. बट एज पर पार्टनरशिप एक्ट अ माइनर कैन बी एडमिटेड टू द पार्टनरशिप फर्म विद द कंसेंट ऑफ ऑल एंड ओनली फॉर द बेनिफिट्स ऑफ द पार्टनरशिप फर्म नॉट फॉर द लॉसेस. माइनर के राइट्स क्या हो सकते हैं पार्टनरशिप फर्म के अंदर. माइनर के राइट्स प्रॉफिट शेयर कर सकता है, अकाउंट्स चेक कर सकता है, बुक्स चेक नहीं कर सकता, बाकी पार्टनर्स के ऊपर केस कर सकता है लेकिन वो केस तभी कर सकता है व्हेन ही वांट्स टू डिटैच हिज रिलेशन विद द पार्टनरशिप फर्म. और मेजॉरिटी होने पे 6 महीने के अंदर उसे पब्लिक नोटिस देकर डिसाइड करना है कि उसे कंटिन्यू रहना है कि नहीं. अब उसकी लायबिलिटी, लायबिलिटी को दो पार्ट में बायफर्केट किया है, मेजर होने से पहले और मेजर होने के बाद. मेजर होने से पहले इसकी लायबिलिटी लिमिटेड ओनली टू द एक्सटेंट ऑफ हिज शेयर एंड इज नॉट पर्सनली लायबल. माइनर खुद कभी इंसॉल्वेंट डिक्लेयर नहीं हो सकता लेकिन अगर फर्म इंसॉल्वेंट डिक्लेयर होती है तो माइनर की प्रॉपर्टी भी अटैच होगी. उस वक्त वो ऐसा नहीं बोल सकता कि मैं माइनर हूं और मैं इंसॉल्वेंट डिक्लेयर नहीं हो सकता. आप इंसॉल्वेंट डिक्लेयर नहीं हो सकते लेकिन फर्म डिक्लेयर हो सकता है आफ्टर अटेनिंग मेजोरिटी. आफ्टर अटेनिंग मेजोरिटी को भी फर्दर दो पार्ट में बायफर्केट किया है. जब वो मेजर होने के बाद डिसाइड करता है कि मुझे पार्टनरशिप फर्म में कंटिन्यू रहना है और मुझे पार्टनरशिप फर्म में कंटिन्यू नहीं रहना है. जब वो डिसाइड करता है कि मुझे पार्टनरशिप फर्म में कंटिन्यू रहना है तो उसकी लायबिलिटी अब पर्सनल हो जाएगी. लेकिन लायबिलिटी पर्सनल प्रोस्पेक्टिवली नहीं होगी, रेट्रोस्पेक्टिवली होगी.
एट दी सेम टाइम अगर वो डिसाइड करता है कि मुझे पार्टनरशिप फॉर्म के अंदर कंटिन्यू नहीं रहना है, तो अगर 6 महीने के अंदर उसे पब्लिक नोटिस देनी थी, 4 महीने के एंड में उसे पब्लिक नोटिस दिया कि मुझे पार्टनरशिप फॉर्म के अंदर कंटिन्यू नहीं रहना है, तो इस 4 महीने तक भले एज से वो मेजर हो चुका है, लेकिन फिर भी पार्टनरशिप पॉइंट ऑफ व्यू से ही विल बी ट्रीटेड एज अ माइनर पार्टनर। एट दी सेम टाइम एक बात याद हमें रखनी है कि पार्टनरशिप फॉर्म के अंदर मेजर होने के बाद माइनर को अगर कंटिन्यू रहना है तो 2 ऑप्शन है, एक तो पब्लिक नोटिस दे या फिर ना दे। लेकिन अगर उसे कंटिन्यू नहीं रहना है तो उसके पास एक ही ऑप्शन है और वो उसे पब्लिक नोटिस देना पड़ेगा। पार्टनरशिप फॉर्म में रिकॉन्स्टिट्यूशन कितने तरीके से हो सकता है, सबसे पहले दिया हुआ है इंट्रोडक्शन ऑफ अ पार्टनर, नया पार्टनर एडमिट हो सकता है विद द कंसेंट ऑफ ऑल अदर पार्टनर, और नॉर्मली नए पार्टनर के लायबिलिटी कमेंस होंगे जिस दिन से उसका एडमिशन हुआ है। इट कैन बी अ प्रायर डेट, अगर वो 15 तारीख को एडमिट होता है तो 12 तारीख से उसकी लायबिलिटी हो सकती है, लेकिन इट कैन नॉट बी अ सब्सिक्वेंट डेट। अगर वो प्रायर डेट है तो उनका इंटरनल एग्रीमेंट विल नॉट बी इनफ। सपोज 12 तारीख से मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी ऐसा नए पार्टनर ने बोला, लेकिन इवन क्रेडिटर शुड ऑल्सो गिव अ कंसेंट। जब तक क्रेडिटर एग्री नहीं होंगे, नए पार्टनर की लायबिलिटी उस ट्रांजेक्शन के लिए 15 तारीख से ही गिनी जाएगी, 12 तारीख से नहीं। कोई भी पार्टनर पार्टनरशिप फॉर्म के अंदर रिटायर हो सकता है। रिटायर होने के 3 तरीके हैं, एज पर कंसेंट, विद द नोटिस एंड एज पर एग्रीमेंट। कोई भी पार्टनर अगर रिटायर होता है तो उसके बाद उसकी लायबिलिटी कंटिन्यू होगी जब तक पब्लिक नोटिस नहीं दी। हमारा फेमस एग्जांपल, अगर वो 15 तारीख को रिटायर हुआ, 25 तारीख को पब्लिक नोटिस देता है, उसकी लायबिलिटी 25 तारीख तक रहेगी, 15 से 25 के बीच में वो लायबल रहेगा ऑन द ग्राउंड ऑफ होल्डिंग आउट पार्टनर। एट दी सेम टाइम पार्टनरशिप फॉर्म में अगर कोई भी पार्टनर रिटायर होता है तो पब्लिक नोटिस देनी है, बट दैट विल नॉट बिकम एप्लीकेबल इन केस ऑफ अ स्लीपिंग पार्टनर। उसके बाद है एक्सपल्शन ऑफ अ पार्टनर। एक्सपल्शन की 3 कंडीशन है। फर्स्ट वन, ये राइट पार्टनरशिप ग्रिड में होना चाहिए, मेजोरिटी एक्सरसाइज करे और गुड फेथ में एक्सरसाइज करे। गुड फेथ की भी 3 कंडीशन है। इट मस्ट बी इन द इंटरेस्ट ऑफ पार्टनरशिप फर्म, इट मस्ट बी इन द इंटरेस्ट ऑफ पार्टनरशिप फर्म, इट मस्ट द एक्सपेल पार्टनर मस्ट बी सर्व विद अ नोटिस एंड ही शुड बी गिवन एन अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड। अगर ये 3 में से एक भी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुई तो एक्सपल्शन नल एंड वॉइड माना जाएगा। इंसॉल्वेंसी ऑफ अ पार्टनर, कोई भी पार्टनर अगर इंसॉल्वेंट होता है, सीजेस टू बी अ पार्टनर, वो पार्टनरशिप फॉर्म में कंटिन्यू नहीं रहेगा। वेदर द फॉर्म इज डिसॉल्व ऑर नॉट, क्या फॉर्म डिसॉल्व होगा कि नहीं होगा वो डिपेंड करता है एक फैक्ट में। अगर पार्टनरशिप डीड में कुछ लिखा है तो फॉर्म डिसॉल्व नहीं होगा, नहीं लिखा है तो फॉर्म डिसॉल्व होगा। इंसॉल्वेंसी के बाद उसके किसी भी ट्रांजेक्शन के लिए फॉर्म लायबल नहीं है और फॉर्म के ट्रांजेक्शन के लिए वो लायबल नहीं है। डेथ ऑफ अ पार्टनर, अगर किसी भी पार्टनर की डेथ होती है, पार्टनरशिप डीड में कुछ ना लिखा हो तो पूरी पार्टनरशिप फॉर्म डिसॉल्व होता है। नॉर्मली की पूरा पार्टनरशिप फॉर्म डिसॉल्व होता है, बट इट वोंट गेट डिसॉल्व इन केस ऑफ नॉर्मली किसी पार्टनर की डेथ होती है तो पूरा पार्टनरशिप फॉर्म डिसॉल्व हो जाता है। अनलेस एंड स्पेसिफिकली स्टेटेड इन अ पार्टनरशिप डीड, देन फॉर्म विल नॉट बी डिसॉल्व। और डेथ के बाद उसकी कोई भी प्रॉपर्टी पार्टनरशिप फॉर्म के किसी भी ट्रांजेक्शन के लिए इन्वॉल्व नहीं होगी। अगर 2 ही पार्टनर है पार्टनरशिप फॉर्म में और किसी एक पार्टनर की डेथ हो जाती है तो डेफिनेटली पूरा फॉर्म डिसॉल्व हो जाएगा। क्या पार्टनरशिप फॉर्म का रजिस्ट्रेशन करवाना कंपलसरी है? नहीं, पार्टनरशिप फॉर्म का रजिस्ट्रेशन करवाना कंपलसरी नहीं है, लेकिन फिर भी रजिस्ट्रेशन करवाना हो तो उस केस के अंदर प्रिस्क्राइब फी और प्रिस्क्राइब फॉर्म भरना पड़ता है और नेसेसरी डिटेल्स हमें सबमिट करनी पड़ती है, जैसे कि फॉर्म का नेम, फॉर्म का प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस, एट दी सेम टाइम डेट ऑन विच ईच पार्टनर ज्वाइन दी फर्म, और ये जो उनके बीच में डिसाइड हुआ है उन्हें सभी पार्टनर को साइन करना पड़ेगा। उस फॉर्म को पार्टनर खुद कर सकता है या पार्टनर के बिहाफ पे एजेंट भी कर सकते हैं। पार्टनरशिप फॉर्म के अंदर कुछ नाम आरक्षित थे, रिजर्व थे फॉर द ब्रिटिशर्स, दैट कैन नॉट बी यूज बाई दी फर्म, लाइक क्वीन, लाइक किंग, लाइक रॉयल, दिस वर्ड्स क्राउन, दिस वर्ड्स वर नॉट बींग अलाउडेड। प्लस पार्टनरशिप फॉर्म में बाद में भी अगर कोई बदलाव आता है तो उस बदलाव का इंटीमेशन हमें देना पड़ता है रजिस्ट्रार को। पार्टनरशिप फॉर्म में किस दिन से रजिस्ट्रेशन कंप्लीट माना जाएगा? जिस दिन से आपने अप्लाई किया उसी दिन पार्टनरशिप फॉर्म का रजिस्ट्रेशन कंप्लीट माना जाएगा। एट दी सेम टाइम रजिस्ट्रेशन ऑफ पार्टनरशिप फॉर्म कैन बी डन एनी टाइम, ऐसा नहीं है कि जब फॉर्म क्रिएट हुआ तभी पार्टनरशिप फॉर्म का रजिस्ट्रेशन करवाना है, उसके बाद भी हो सकता है। अगर आपने किसी पार्टनर के सामने, थर्ड पार्टी के सामने केस किया था लेकिन वो केस वैलिड नहीं था, रीजन था कि हमारी फॉर्म अनरजिस्टर्ड थी, तो अब आप रजिस्ट्रेशन करवा के भी केस कर सकते हो। उसके बाद अगर आपकी पार्टनरशिप फॉर्म रजिस्टर्ड नहीं हुए तो उसकी डिसेबिलिटी क्या है? डिसेबिलिटी के पॉइंट में हम एक दूसरे पे केस नहीं कर सकते, बाहर वाले पे केस नहीं कर सकते, 100 रुपए से ज्यादा का सेट ऑफ नहीं कर सकते, लेकिन बाहर वाला तो हम पर केस कर ही सकता है। उसके कुछ अपवाद, अपवाद का मतलब है क्या हो सकता है। नंबर 1, थर्ड पार्टी तो हम पर केस कर सकती है। नंबर 2, पार्टनर भले एक दूसरे पे केस ना कर सके लेकिन पार्टनर फर्म को डिसॉल्व करवाने के लिए तो केस कर ही सकता है। नंबर 3, हमारी फर्म के अंदर अगर कोई भी पार्टनर इंसॉल्वेंट हो जाता है तो उसको ऑफिशियल रिसीवर असाइनी आएगा और उसकी प्रॉपर्टी लेके चला जाएगा। उस वक्त हम ऐसा नहीं बोल सकते कि हमारी फर्म अनरजिस्टर्ड है तो आप इस तरीके से प्रॉपर्टी लेके नहीं जा सकते, और 100 रुपए से नीचे का सेटअप तो हो ही सकता है।
पार्टनरशिप फर्म में डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप और डिसोल्यूशन ऑफ फर्म के बीच में क्या फर्क है। अगर वो नाम कंटिन्यू रहता है, एक दो पार्टनर रिटायर हो जाए और बाकी के पार्टनर उसी नाम से बिजनेस कंटिन्यू करते हैं, देन इट्स अ डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप। लेकिन अगर सारे पार्टनर रिटायर हो जाते हैं इन दैट केस इट विल बी ट्रीटेड एज डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म। तो बेसिक डिफरेंस उसके बीच में ये हुआ, अगर वो नाम कंटिन्यू रहता है तो वो डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप है, और अगर वो नाम बंद हो जाता है तो वो डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म है। इन केस ऑफ डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप हम उसे रिकंस्टिट्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म भी बोल सकते हैं, और डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप के केस में रिवैल्यूएशन अकाउंट बनता है, जबकि डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म के केस में रियलाइजेशन अकाउंट बनता है। डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म के केस में क्लोजर ऑफ अकाउंट्स होता है, जबकि डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप केस में क्लोजर ऑफ अकाउंट्स नहीं होता है। हर एक डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म वो डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप तो है ही, लेकिन हर एक डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म नहीं है। डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म कोर्ट के ऑर्डर के साथ भी हो सकता है, कोर्ट के ऑर्डर के बिना भी हो सकता है, जबकि डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप हमेशा कोर्ट के ऑर्डर के बिना ही होगा। किस किस तरीके से पार्टनरशिप फर्म का डिसोल्यूशन हो सकता है? फर्स्ट वन, बाय एग्रीमेंट, दे एग्रीड टू डिसॉल्व द फर्म। सेकंड, कंपलसरी डिसोल्यूशन, अगर वो लोग कुछ अनलॉफुल एक्टिविटी करेंगे तो फर्म डिसॉल्व हो जाएगा। और हैपनिंग ऑफ सर्टन कंटिजेंसीज, क्या कंटिजेंसी हो सकती है? फिक्स टर्म खत्म हो जाए, डिवेंचर खत्म हो जाए, किसी की डेथ हो जाए या इंसॉल्वेंट हो जाए, और पार्टनरशिप एट विल में कोई भी समय कोई भी पार्टनर बाकी सभी पार्टनर को नोटिस देकर फर्म को डिसॉल्व कर सकता है। कौन सी डेट से फर्म डिसॉल्व गिना जाएगा? जिस दिन जो डेट नोटिस के अंदर लिखी होगी उस डेट से। लेकिन अगर कोई डेट नहीं लिखी है तो जिस दिन हमने नोटिस सर्व किया उसी दिन से फर्म डिसॉल्व माना जाएगा। डिसोल्यूशन विद द ऑर्डर ऑफ कोर्ट, कोर्ट के ऑर्डर के साथ कैसे हो सकता है? तो कोई भी पार्टनर पर्सन ऑफ अनसाउंड माइंड हो सकता है, परमानेंटली इनकेपेबल ऑफ वर्किंग हो, बाकी पार्टनर के साथ उसने मिसकंडक्ट किया है, परसिस्टेंट ब्रीच ऑफ एग्रीमेंट अगर वो कर रहा है तो उस केस में, प्लस एनी पार्टनर हैज ट्रांसफर्ड द इंटरेस्ट टू थर्ड पार्टी विदाउट टेकिंग कंसेंट ऑफ अदर पार्टनर्स, कंटिन्यूस लॉसेस हो रहे हैं, और उसके अलावा भी बाकी ग्राउंड हो सकते हैं जिसके ऊपर फर्म डिसॉल्व हो सकता है। अगर फर्म डिसॉल्व होती है तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या रहेंगे? फर्म के डिसोल्यूशन के बाद जब तक पब्लिक नोटिस नहीं दिया तब तक सभी के सभी पार्टनर रिस्पॉन्सिबल होंगे। लेकिन फर्म के डिसोल्यूशन होने का कारण अगर कोई पार्टनर इंसॉल्वेंट हो चुका है तो उस केस में इंसॉल्वेंसी के बाद उसकी प्रॉपर्टी फर्म के अंदर रिस्पॉन्सिबल नहीं रहेगी। सेकेंड पॉइंट बता रहा है कि पार्टनरशिप फर्म के अंदर सारी प्रॉपर्टीज डिस्पोज ऑफ होगी और हो सके इतनी लायबिलिटी को पे करेंगे। थर्ड पॉइंट इज टॉकिंग अबाउट कि पार्टनरशिप फर्म के अंदर पार्टनर्स के बीच में म्यूचुअल एजेंसी के रिलेशन थे, प्रिंसिपल एंड एजेंट। फर्म डिसॉल्व होने के बाद जितने भी इनकम्प्लीट ट्रांजेक्शन हो वो कम्प्लीट ना हो, जब तक फाइंडिंग अब वो कम्प्लीट ना हो तब तक ये म्यूचुअल एजेंसी के रिलेशनशिप कंटिन्यू रहेंगे। सेटलमेंट ऑफ अकाउंट के अंदर सबसे पहले अगर कोई डेफिशिएंसी होती है तो पहले प्रॉफिट में से बैर करेंगे, फिर कैपिटल में से बैर करेंगे, जरूरत पड़ेगी तो ऐसे घर से भी ला सकते हैं। पार्टनरशिप फर्म की प्रॉपर्टी किस तरीके से यूज होगी? सबसे पहले प्रॉपर्टी डिस्पोज करने के बाद थर्ड पार्टी लायबिलिटी को पे किया जाएगा, फिर पार्टनर के एडवांसेज रिटर्न किए जाएंगे, पार्टनर की कैपिटल रिटर्न की जाएगी, और अगर कोई सरप्लस होगा तो वो डिस्ट्रीब्यूट होगा। पार्टनरशिप फर्म में पार्टनर्स की पर्सनल प्रॉपर्टी है, उसका पर्सनल डेब्ट के लिए पहले होगा, उसके बाद फर्म के डेब्ट के लिए हो सकता है, और फर्म की डेब्ट प्रॉपर्टी है उसका यूज सबसे पहले फर्म के डेब्ट के लिए होगा, उसके बाद पर्सनल डेब्ट के लिए होगा। पार्टनरशिप फर्म में अगर कोई भी पार्टनर पार्टनरशिप फर्म के डिसोल्यूशन के बाद अगर कोई पर्सनल प्रॉफिट करता है तो उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस रहेंगे? वही रहेंगे जो पार्टनरशिप के कंटिन्यूएशन में थे। अगर पार्टनरशिप फर्म के डिसोल्यूशन के बाद अगर कोई भी वो पर्सनल प्रॉफिट करता है, ही विल हैव टू अकाउंट फॉर सच प्रॉफिट एंड नीड्स टू बी शेयर अमंग ऑल द पार्टनर्स। रिटर्न ऑफ प्रीमियम ऑन प्रीमैच्योर डिसोल्यूशन, सपोज पार्टनरशिप फर्म के एडमिशन के वक्त के अंदर एंटर होते वक्त किसी पार्टनर ने बोला था कि पार्टनरशिप फर्म मिनिमम 3 साल चलनी चाहिए, और लेकिन फर्म का प्रीमैच्योर डिसोल्यूशन हो जाता है, उससे पहले हो जाता है, तो या तो उसे पूरी की पूरी गुडविल वापिस मिलेगी या तो प्रोपोर्शनल गुडविल वापिस मिलेगी, लेकिन उसे कोई भी गुडविल वापिस नहीं दी जाएगी। अगर डिसोल्यूशन का रीजन अगर एक आध पार्टनर का डेथ हो चुका है प्लस जिसने गुडविल पे किए उसी का मिसकंडक्ट था, या फिर पार्टनरशिप डीड के अंदर ऐसा कोई भी प्रोविजन नहीं था, तो उस केस में उसे कोई भी गुडविल वापस नहीं मिलेगी। पार्टनरशिप फर्म का डिसॉल्व होने का कारण अगर एक पार्टनर ने फ्रॉड किया है तो उस केस के अंदर बाकी के पार्टनर जितने भी है वो जितनी भी एसेट लायबिलिटी को पे करने के बाद बाकी बच्चे उसके ऊपर लियन एक्सरसाइज कर सकते हैं। वो सभी पार्टनर्स जो इनोसेंट पार्टनर थे दे विल स्टैंड एज अ क्रेडिटर अगेंस्ट द पार्टनर हु कमिटेड फ्रॉड, और जिसने फ्रॉड किया है उसे इंडेमनिफाई करना पड़ेगा फर्म को। गुडविल उसके बाद वो लोग डिस्पोज ऑफ करेंगे। गुडविल को डिस्पोज ऑफ करने के लिए उसे पार्टनरशिप फॉर्म के एसेट में इंक्लूड करना है। जरूरी नहीं है कि जिसको हम बाकी के एसेट बेचे उसी को हमें गुडविल बेचनी है, हम ये किसी और को भी बेच सकते हैं। एक बार बिजनेस गुडविल से बेच दिया उसके बाद पार्टनर्स वही फर्म नेम यूज नहीं कर सकते, अभी भी मैं उस फर्म का पार्टनर हूं ऐसा नहीं बता सकते, और प्लस पार्टनर पुराने फर्म के कस्टमर को तोड़ नहीं सकते। गुडविल के साथ बिजनेस बेचो, जो खरीद रहा है वो आपके ऊपर रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन रख सकता है कि इस लोकेलिटी के अंदर इस नाम से बिजनेस मत कंटिन्यू करना। ये रिस्ट्रिक्शन वैसे अपेरेंटली एग्रीमेंट इन मिनिस्टर ऑफ ट्रेड का वायलेशन है, स्टिल इट इज बीइंग परमिटेड इन द पार्टनरशिप एक्ट। एंड लास्ट क्वेश्चन इज रिलेटेड विद द मोड ऑफ गिविंग पब्लिक नोटिस। मोड ऑफ गिविंग पब्लिक नोटिस, इफ इट इज अ रजिस्टर्ड फर्म, कितनी सिचुएशन में हम ये
पब्लिक नोटिस देते किसी पार्टनर के रिटायरमेंट पे, एक्सपल्शन पे, डिसोल्यूशन पे, माइनर पार्टनर बिकमिंग मेजर पे। पार्टनरशिप फर्म अगर रजिस्टर्ड है तो तीन तरीके से पब्लिक नोटिस दे सकते हैं, रजिस्टर, ऑफिशियल गैजेट एंड न्यूज़पेपर। तीनों के बीच में और नहीं है, एंड है। और अगर फर्म अनरजिस्टर्ड है तो इनकेस देर आर टू ऑप्शन ओनली, ऑफिशियल गैजेट एंड न्यूज़पेपर। थैंक यू।